बहुत अरसे बाद मैंने इनके आगे आज मकई दाना डाला है। वैसे मैं गंदम और दूसरा क्या कहते हैं दूसरी दाना डालता रहता हूँ, बाजरा, जौ। मकई तकरीबन 1 महीने बाद डाल दी। ये पहले खाती नहीं थी, अभी ये माशाल्लाह खा रही हैं। तो ये भी बहुत ज़रूरी होती है इनके खुराक के लिए। ये देखें माशाल्लाह बहुत शौक़ से खा रही हैं।